All right, unboxing start. Press any key to continue. All right, पर्दा हटाओ और खोदा पहाड़ निकली चुहिया। यही तो है वो लेजर प्रोजेक्शन कीबोर्ड। अब देखते हैं इसका कमाल। बॉक्स साइड में यूजर मैनुअल आज तक कभी पढ़ी नहीं। यूएसबी केबल बहुत है। डब्बा इसका क्या करूँगा, असली काम की चीज़ है। ओके, तो यह है एक लेजर प्रोजेक्शन कीबोर्ड और इसकी मदद से मैं यहाँ पे एक वर्चुअल कीबोर्ड अभी प्रोजेक्ट करूँगा। लेट्स सी ये काम करता है नहीं, कैसे काम करता है। अनबॉक्सिंग में इतना ही। अब हम देखेंगे काम कैसे करता है। आर यू गाइस रेडी? यस, आई एम रेडी फ्रेडी। ऑलराइट, सबसे पहले हम डिवाइस को पावर ऑन करेंगे। ये है साइड में इसके पावर बटन, प्रेस इट और ये ऑन। अब इसको पेयर करते हैं हम अपनी मैकबुक के साथ और उसके बाद देखते हैं क्या ये हमारी मैकबुक में काम करेगा। तो देख इस बात की, पावर ऑन करते हैं मैकबुक को। उससे पहले मैं इसको भी साइड में रख देता हूँ यहाँ पे कहीं पे। ऑलराइट, मैकबुक नाउ उसके ब्लूटूथ को ऑन करूँगा। अभी के लिए मैं इसको कर दूंगा प्रोजेक्ट कहीं भी, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मुझे जो करना है वो उसको पेयर करना है ब्लूटूथ के साथ पहले। और अब मैं अपनी मैकबुक का ब्लूटूथ को ऑन करूँगा। टर्न ब्लूटूथ ऑन। उसके बाद आई विल ट्राई टू फाइंड दिस डिवाइस। ये ब्लिंकिंग ब्लूटूथ का जो सिंबल है ये बताता है कि ये अब सर्चेबल है। तो आई विल गो एंड सर्च फॉर इट। Okay, I see it now. This is a device and I'll go pair. Once paired, it says laser projection keyboard connected. Okay, तो close कर दिया मैंने ब्लूटूथ की स्क्रीन को। अब देखते हैं कि ये काम करता है कि नहीं। Let's launch web browser. मैं सफारी को लॉन्च करूँगा यहाँ पे। सफारी लॉन्च। ओके, तो हम अभी हैं एप्पल की वेबसाइट में। तो अब मैं यहाँ प्रेस करूँगा और आप देखेंगे कि यहाँ टाइप कर रहा है। तो मैं टाइप करता हूँ गूगल, GOOGLE, गूगल, एंटर। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पे गूगल खुल गया। अब मैं सर्च मारता हूँ यहाँ पे टेक्निकल गपशप। आप देख सकते हैं टेक्निकल गपशप की सर्च आ गई है। मेरे हिसाब से ये छोटा सा गैजेट बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो ये तो टेस्ट हो गया मैक ओएस में या OS X में। अब ट्राई करते हैं आईफोन के OS में जो कि है iOS, और देखते हैं कैसे काम करता है। ये रहा मेरा आईफोन, ब्लूटूथ ऑन। अब फाइंड करेंगे हम लेज़र प्रोजेक्शन कीबोर्ड। अब मैं इसमें टैप करूँगा, कनेक्ट करूँगा। उसके बाद ये दिखा रहा है यहाँ पे कनेक्टेड। अगर आप देखें यहाँ दिखा रहा है कनेक्टेड। अब मैं कुछ टाइप करता हूँ अपने फ़ोन में। तो सफारी खोलता हूँ। ऑलराइट, तो ये है कीबोर्ड। अब मैं पहले बैक स्पेस दबाता हूँ। आप देखिए यहाँ से डिलीट हो चुका है। अब मैं कुछ टाइप करता हूँ तो ये काम कर रहा है। ये डिवाइस, ये गैजेट बहुत अच्छा लगा मुझको, क्योंकि बहुत ही कॉम्पैक्ट है ये। अब आप कहेंगे वो सब तो ठीक है, पर ये काम कैसे करता है। बहुत सिंपल सा लॉजिक है इस डिवाइस का। तो यहाँ पे है एक प्रोजेक्टर जो कि एक रेड कीबोर्ड को प्रोजेक्ट करता है किसी भी प्लेन सरफेस में। और उसके बाद यहाँ पे है एक इंफ्रारेड एमिटर जो कि इंफ्रारेड लाइट को एमिट करता है। होता क्या है, जब आप के सामने कीबोर्ड बना हुआ है, आपने कोई की प्रेस की, वैसे प्रेस तो हमने कुछ नहीं किया, पर आपने कोई की टैप की, तो ये इंफ्रारेड रिसीवर उस की के अगेंस्ट जो भी की स्ट्रोक हुआ है उसका डेटा इस सेंसर को भेजता है। यहाँ पे एक सेंसर भी है। तो ये है प्रोजेक्टर और ये है सेंसर, और ये सेंसर उस डेटा को लेके हमारी डिवाइस को देता है और फिर डिवाइस को समझ में आता है कि कौन सी की को हमने टैप किया या प्रेस किया, और उसके बाद उस की को टाइप करता है। बहुत फास्ट होता है ये सब, इसलिए थोड़ा अच्छा लगता है देखने में। एक छोटा पर अच्छा गैजेट है। आपको कैसे लगा ये आप जरूर बताएं। नीचे कमेंट सेक्शन में आप लिखिए अपने कमेंट्स, अपने सुझाव और कुछ इस गैजेट के बारे में। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोस लेके आता हूँ जहाँ पे आपको कुछ नया देखने को मिलता है, कुछ नया सीखने को मिलता है और कुछ हैंड्स ऑन प्रैक्टिकल भी मिलता है। तो मैं जा रहा हूँ अपना दूसरा वीडियो बनाने आपके लिए, पर जाते जाते आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर करिए, ताकि और लोग भी इस वीडियो को देख सकें और इस छोटे से गैजेट के बारे में जान सकें। और जैसे मैंने पहले बोला, हो सकता है कि आप इस गैजेट के बारे में पहले से जानते हो। मेरा बस मानना यह है कि अगर मुझे कुछ चीज़ मालूम है तो मैं आपके संग वो शेयर करूं। अगली बार हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर एंड बी सेफ।